नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तेरी आंख से अगर इतना आंसू निकल गया ना अल्लाह के खौफ से, जितना मक्खी और मच्छर का पार होता है, बड़ा रोते हैं लोग। मैंने रोते देखे हैं, दौलत के लिए, दुनिया के लिए, दोस्तों की बेवफाई पर, अपने बच्चों की नाफरमानी पर। पैसे नहीं है तो रो पड़े, फलाने ने मुझे तंग किया तो रो पड़े। लोगों के लिए रोते हैं, इंसानों के लिए रोते हैं, रब के लिए रो के देख कितना रोना है। हुजूर फरमाने लगे जितना मक्खी और मच्छर का पर होता है ना, अगर इतने आंसू रब के खौफ से तेरी आंख से निकल गए तो हुजूर फरमाते हैं जिस तरह भैंस के थनों से निकला हुआ दूध दोबारा थनों में नहीं ना जाता, अगर कोई इतना भी रो पड़ा जितना मक्खी और मच्छर का पर होता है तो उस बंदे को अल्लाह दोज़ख में दाखिल नहीं करेगा।